सोने की चिड़िया का रहस्य। एक छोटे से गांव में एक बुढ़िया रहती थी। उसके पास एक पुरानी कहानी थी जो उसने अपने दादाजी से सुनी थी। कहानी थी एक सोने की चिड़िया की जो हर रात एक खुफिया बगीचे में आती थी और अपने पंख से सोना बरसाती थी। एक दिन रोशन और उसकी बहन सिया ने फैसला किया कि वो इस कहानी का पता लगाएंगे। रात को वो दोनों चुपके से घर से निकल गए और दादी जी के घर के पीछे बगीचे में घुस गए। वो दोनों वहां जाकर छुप गए और रात भर इंतजार करते रहे। पहले मिनट में ही उन्होंने देखा एक चमकती हुई रोशनी। वो रोशनी धीरे धीरे उनकी तरफ बढ़ रही थी। जैसे ही वो रोशनी करीब आई, उन्होंने देखा कि वो एक चिड़िया थी जो पूरे सोने से बनी थी। सिया ने धीरे से चिड़िया के पास जाने का फैसला किया। जैसे ही वो करीब पहुंची, चिड़िया ने अपने पंख फैलाए और सोना बरसने लगा। सिया ने अपने दुपट्टे में सारा सोना इकट्ठा कर लिया। फिर तीसरे मिनट में रोहन ने सोचा कि इस चिड़िया को कैसे पकड़ा जाए। उसने एक जाल बनाया और धीरे से चिड़िया पर डाला। चिड़िया ने जोर से चिल्लाया और रोशनी में गायब हो गई। फिर उसके बाद रोहन और सिया ने देखा कि जाल में चिड़िया नहीं थी, पर एक खुफिया संदूक था। उन्होंने संदूक खोला तो उसमें एक नक्शा और एक छवि थी। नक्शे में एक पुराने महल का जिक्र था और छवि में चिड़िया की तस्वीर थी। 5वें मिनट में वो दोनों महल की तरफ चल पड़े। महल के अंदर एक बड़ी सी तस्वीर थी जिसमें वही चिड़िया बनी थी। रोहन ने तस्वीर को हाथ लगाया तो एक खुफिया दरवाजा खुल गया। 6ठे मिनट में वो दरवाजे के अंदर घुस गए और देखा कि वहां एक बड़ा खजाना था। सिया ने कहा, यही है सोने की चिड़िया का असली रहस्य। इस तरह रोहन और सिया ने गांव को खजाना लौटा दिया और सब लोग खुश हो गए। कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हिम्मत और सूझबूझ से हम किसी भी रहस्य का पता लगा सकते हैं।